बट्टू गुस्सा नहीं करो, इधर देखो, इधर देखो, हम जा रहे हैं, इतने उदास हो गए हो, इधर तो देखो, बाय बाय नहीं करोगे, इतना मुंह लटका लिया। जय जय करके आएंगे ना, जय जय करके आएंगे, अच्छे से रहना, लड़ाई नहीं करना दीदी लोग से, ठीक है, अच्छे से रहना। ओले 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 बेबी, जा रही हूँ मैं पिकड़ी, आते हैं फिर, ठीक है। पिकड़ी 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 पे मुंह लटका के बैठी है, सबसे ज़्यादा गुंडे तो तुम ही लोग हो रहे हो आजकल। ऐसे करो से चीकू सबको मारती है। चीकू दीदी डिंग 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 डिंग, ये क्या हो रहा है? चीकू दीदी हम जा रहे हैं ना, किसी के साथ मारपीट नहीं करना, ये तुमने क्या किया है यहाँ पे, किसी के साथ मारपीट नहीं करना, आके दब्बू खिलाते हैं तुमको, ठीक है। अच्छी अच्छी रहना, अच्छी अच्छी रहना, आते हैं हम जल्दी जल्दी। कुछ चीज़ी खाओगी, कुछ तुम्हारे लिए मीठा मीठा। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज प्रियंका सिंह चौहान। और आज हम कहीं पे जा रहे हैं, आप चलो साथ में, फिर पता चलेगा कि कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि मैंने ब्लॉग आज ऑन द वे स्टार्ट किया है। तो चलो लेट्स गो। मोंकी जी उधर से आओ, आते टाइम इधर से मिलेगी। मम्मा राइड हो रही है, मम्मा राइड, देखो देखो, उधर से आओ, उधर से सब लोग उधर से आओ। इसको तो बॉडी बिल्डर लग रहा है, चल दो यहाँ से, क्योंकि वो जो है ना, अरे बहन जी बैठी हैं, उनके पास गाड़ी ले जाके कृपया करके उनको खाने को दे दिया जाए। भाई साहब उधर से आओ, इधर से नहीं आओ। भाई साहब उधर से आओ, भाई साहब उधर से। जय बजरंगबली, जय श्री राम। हनुमान जी की वानर सेना आ गई है अंदर। तुम मेरे से लोगे? हाँ भाई, बाप रे, तुम लोग गुस्सा मत करो। नहीं, अरे क्या डरना, मम्मी दे दो दे दो दे दो। हाँ वो हाथ डाल ला, मुझे दो ले देखो कितना अच्छे से लिया, दो मम्मी, देखना देखना कैसे गाड़ी में जा रहा है। अबे बस रुक जा, थप्पड़ मारेगा मेरे को। चलो कांच खोल दे, मेरे को साइड ग्लास की जरूरत नहीं थी। बंद करो, आ जाएगा इतना तो मैंने। वो एक मंकी ने बहुत अच्छे से लिया, वो बहन जी है क्या? अब तुम लोग उधर से आओ, है ना, उधर से आओ, गाड़ी आती है, लोग अच्छे नहीं है, गाड़ी पे बैठ के खा रही हैं। गाड़ी पे बैठ के खा रहे, नहीं ले गई आराम से। भाई ओ बहन, अरे अरे अरे, लोगों को हनुमान जी के मंदिर में जाके उनकी पूजा करनी है, लेकिन उनकी वानरों को नहीं वो करते, धीरे नहीं करते। कितना छोटा है ए, छोटू उधर हो, मम्मा कहाँ है इसकी, मम्मा कहाँ है इसकी, लेके जाओ, सामने बैठा है। ओए मम्मा कहाँ है? हाँ गया, ये लो। अरे इंसानों की आवाज लग गई क्या, बच्चे छोड़ देती हो तुम लोग अकेले? ऐसी करते हैं इंसान, फिर घूमते हैं पूरी कॉलोनी में, हमारा बच्चा खो गया। हो गया? हाँ। बोल दो, फेंक दो सब। आपका काम बंदर करेगा मतलब। ये लो, बहन जी को मिलेगा, सब लोग आ जाओ, आप पार्टी वाली है, चने का पैकेट खोल के दे दिया, सब लोग जाओ, ले लो, खा लो, सब एक जगह खा लो। चलो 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 चलो, इनको ये डरपोक लोग हैं, इनको यहाँ पे कुछ देना है क्या? बहन जी डर रही है, इनके साथ मारपीट की जाती होगी। यहाँ एक पहलवान के भाई साहब भी दिखते हैं, अभी दिख नहीं रहा। जा सकते हो आप ऐसे। यहाँ से लग कितना अच्छा रहेगा।
पहचाना? नहीं पहचाना तुमने? मेरे पहचान का डॉग ही मिल गया था। वो आया ढूंढता हुआ। ये मेरा फ्रेंड मेरे पीछे पीछे आ रहा है, देखो इतनी धूप में पैर जलाता हुआ आ रहा है ये। नारियल फोड़ दो मुझे, तुम भी तो बॉय हो। नारियल फोड़ दो, देखो इधर देखो। हाँ क्या तुम मिठाई के चक्कर में डांट रहे हो मेरे को? अब इसमें नारियल है, मिठाई खा ली तुमने, नारियल तुम खाओगे। सो फाइनली वी हैव रीच्ड टेम्पल और दर्शन भी कर लिए हैं। वो आप आगे पीछे होके एडिटिंग करके दिखाऊंगे। आज बड़ा ही एडवेंचर वाला डे था यहाँ पे, क्योंकि कार ऊपर तक नहीं आ रही है, कार नीचे एंड देन टैक्सी करके आपको ऊपर आना पड़ेगा। तो आज पहली बार मैंने ऐसा फील लिया कि साइड में बैठे वाले को कैसे लगता है ड्राइव होता है। तो क्योंकि यहाँ का रोड ऐसे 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 बना हुआ है। तो हम आ गए हैं सलकनपुर टेम्पल एंड अब मैं आपको दिखाती हूँ ये टेम्पल और मेरे फ्रेंड से भी मिलवाती हूँ। किसने बोल कितना क्यूट है जोड़ो। क्या क्या मंकी को भगा रहा है? हाँ क्यूटी, वो कितना अच्छा बैठा है। इधर बैठे हो, कुछ खाओगे? खाओगे? जाके इधर उतर के नीचे दर्शन कर लिए हैं। शिव जी के वहाँ जाना बहुत ही डिफिकल्ट है क्योंकि वहाँ ऊबड़ खाबड़ है। तो अभी देवी जी के दर्शन करो आप। और यहाँ से बहुत अलग रास्ता चेंज हो गया है। यहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन हो रहा है, जैसे कि उज्जैन में देवलोक बना है, ऐसे यहाँ पे देवी लोक बन रहा है। लेकिन अभी कंस्ट्रक्शन होने में थोड़ा टाइम लगेगा, 2-3 इयर्स लगेंगे। तो तब तक ऐसे ही रहेगा। अभी पार्किंग का बहुत इशू था तो नीचे पार्क करके हम लोग टैक्सी से आए। और उसके अलावा वो क्या बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं, रोप वे है। रोप वे से आप आ सकते हो, बट रोड पे आने का एडवेंचर अलग होता है, इसलिए हम टैक्सी से आए।
उनके लगेंगे 60 रुपए ऊपर जाने के, नीचे आना है तो 60 और दीजिए। ऐसे कैसे बैठ रहे हैं मैडम बैग रख के, आप पैसा नहीं खा रहे हो? मंदिर चलना है ना आपको? पहले पानी पियेंगे। मैंने पानी नहीं पिया, अकेले में गाड़ी लेके आई हूँ। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह से। तो ये सब खा रहे हैं सिंपल फूड, ये होता है सिंपल फूड। दाल है, सिंपल राइस है, टमाटर से सिंपल नहीं है। ऐसा नहीं है रास्ते में मंकी मिलते, गाय भी मिलती है हमको। वो तो सर थे शायद, ये सामने चले आए, देखो चले जा रहा है, मॉर्निंग मार रहे। मंकी समझ गया, मंकी आ गया, मंजर खा गया। यहाँ है टोली, आइए आइए, आप ही के लिए आए हम। आइए आइए मैडम, सर कौन है आप? ये जो बॉडी बिल्डर दिखते हैं लगता है सारी होंगे नहीं, लेकिन मैडम लोग भी कभी बॉडी बिल्डर हो सकती है। अरे लड़ाई मत करो, आवाज दे रहा है वो, आवाज दे रहा है, आवाज दे रहा है। जंगल दिख रहा है, इतना प्यारा व्यू है, ग्रीनरी, रेन खूब अच्छी हो गए, ऐसे ग्रीन ग्रीन हो गया। देखो मैं इधर कर रही हूँ, जंगल ही जंगल। जय बजरंगबली, जय बजरंगबली, आ जाओ बजरंगबली जी। चलो चलो, हेलो कहाँ गए? मेरे को तो दिख ही नहीं पा रहा है कैमरे में भी। बोल दो पेड़ के पीछे अब दिखा, वो देखो कितना से देख रहे हैं। उधर कोई आ रहा होगा। कोई नहीं आ रहा है, हम गाड़ी में बैठे हैं, तुम आ जाओ चुपचाप। अरे मम्मी एक मिनट से रखो तुझे। ये रहा मंकी, आइए, क्लियर नहीं दिख रहा हो तुम, आ जाओ ना, इतनी देर में तो लेके भी चले जाते। मैडम जी भी चले गए पीछे से। अरे मैडम भी है यहाँ पे, मैं वो आई है ना दूसरी मैडम जी, खाली। ये तो मम्मी की तरह लग रही है। दूसरी मैडम जी आई खाली। कितना अच्छे से बच्चे को लेके बैठी। दिस इज इट, आज का ब्लॉग यहीं तक है। मैं बाहर ही एंड कर रही हूँ, लेकिन अभी आप ट्यून रहो, स्टे ट्यून फॉर माय डुग्गू। बट अरे यार डुग्गू का नाम आ जाता है, बटुक, चीकू एंड पीकू, उनसे ज़रूर मिलाती हूँ। उनके लिए कुछ टॉयज़ लेके आई हूँ, तो देखना आप कि बटुक कैसे खेलता है उसके साथ। और अगर ये ब्लॉग अच्छा लगा, वैसे ये टॉय ये है, ये मम्मा ने दिया है। ये बटुक को डॉल थोड़ी पसंद है, उनके बाल उखाड़ता है तो ये पूरे बाल सर में नहीं रहने देता है। तो ये सब तीनों बच्चों के लिए डॉल्स लिए, एक एक डॉल्स है, वो मैं भी दिखाऊंगी कि उनको कैसी लगी। और बाकी ब्लॉग यहीं तक था, आगे थोड़ा बने रहें थोड़ी देर के लिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल प्रियंका डुग्गू एंटरटेनमेंट। और ये पीछे का व्यू देखो कितना अच्छा है, देखो। चलो बाय, जय श्री राम। जय श्री राम। बट्टू अल्ले आए, क्या हो रहा है? छुरी मत कालो ना, अल्ले अल्ले अल्ले, क्या कर लिया, क्या कर लिया? अल्ले वाह, इनमें से चूज करो कौन सी डॉली चाहिए। बट्टू कौन सी डॉली चाहिए? ये वाली पिंक वाली, कौन सी डॉली चाहिए बट्टू को? लो लो बट्टू, अरे दूध तो पी लिया, तो देखो ना कौन सी डॉली चाहिए, ले लो। ये वाली चाहिए, कौन सी चाहिए? ले लो ले लो, फिर दीदी लोग बढ़िया तो बाकी दे देंगे दीदी को। लो ये चाहिए कि ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, तीनों को ऐसे कर दिया तुमने, एक डॉली तो लेनी पड़ेगी, कौन सी चाहिए? अरे डॉली है ये डॉली चाहिए, लो लो डॉली, लो डॉली, ये रही बट्टू की डॉली। अब बट्टू खेलेगा डॉली से, बट्टू की डॉल, चिकू डॉल, चिकू डॉल, डॉल नहीं चाहिए भैया को दे दे, फिर नहीं चाहिए डॉल, चिकू को डॉल नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। बट्टू को वो भी डॉल चाहिए, बट्टू ने दोनों डॉल ले ली, चिकू बड़ी हो गई है। चिकू क्या बट्टू मैं बट्टू बताया बट्टू ये अब आया बट्टू मैं डॉली बट्टू नहीं बुझाया, निकाल लो निकाल लिया बट्टू, ये देखो खेलता बट्टू 2 मिनट में। अरे अरे वो बट्टू निकाल के काम कराएंगे हम, जल्दी बताइए चिकू क्या हो गया? पूरी चला बताया, अरे वाह दूसरी डॉली बोला तो ले लो, चिकू ले लो, लो लो, भैया भी खेल रहा है, भैया भी खेल रहा है। नहीं चाहिए डॉल, तुम भी बड़ी हो गई क्या? लो ना पीकू, डॉल ले लो ना पीकू, खेलो ना डॉल से। भगवान, लड़का डॉल से खेलता है, लड़कियां खेलती नहीं है।
हमारी डॉल बेचारी उतर गया उसका। आई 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 बिग वाई।